हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ कि अगर आपके पास यहाँ पर पोको कंपनी का फ़ोन है और पोको के फ़ोन में दोस्तों क्या होता है कि यहाँ पर अगर आप लोग अपने फ़ोन में ब्लूटूथ से आप कोई भी ईयरबड वगैरह यहाँ पर कनेक्ट करते हैं, तो आपको यहाँ पर ईयरबड में आवाज़ सुनाई नहीं देता है। तो उस कंडीशन में आपको क्या-क्या करना है, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले तो जो भी ईयरबड डिवाइस आप यहाँ पर कनेक्ट किए हैं, उसको आप लोग यहाँ पर एक बार डिस्कनेक्ट करके दोबारा से कनेक्ट करके देखें। अगर उससे भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो आपको उसको जो है अनपेयर कर लेना है और अनपेयर करने के बाद आपको दोबारा से उसको पेयर करना है। तो ऐसा करके आप लोग देख लीजिएगा, अगर इससे प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है, तो फिर दोस्तों उसके बाद आपको क्या करना होगा, आप लोगों को यहाँ पर जो अपना ईयरबड है ना, उसको आप लोग यहाँ पर जो बॉक्स मिलता है आप लोगों को चार्जिंग बॉक्स उसमें डालना है और उसके बाद दोबारा से दोस्तों उसको निकाल कर आप लोगों को पेयर करके देखना है। तो ऐसा करने से ना जो प्रॉब्लम होती है वो सॉल्व हो जाती है। कभी-कभी ये प्रॉब्लम आप लोगों को आ सकती है, ठीक है? अगर ऐसा करने से भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है दोस्तों, तो अब यहाँ पर आपको अपने फ़ोन में ब्लूटूथ की जो सेटिंग्स होती है उसको रीसेट करनी होगी। तो रीसेट करने के लिए आप लोगों को जाना होगा अपने मोबाइल के सेटिंग्स में और सेटिंग्स में आने के बाद यहाँ पर आप लोगों को नीचे में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको नीचे आ जाना है सीधा और यहाँ पर आपको सिस्टम का ऑप्शन देखने को मिलता है। तो सिस्टम वाले ऑप्शन में आप लोग यहाँ पर क्लिक करें, उसके बाद आप लोगों को फिर से नीचे में रीसेट ऑप्शन देखने को मिलेगा दोस्तों। देख सकते हैं आप लोग रीसेट ऑप्शन देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर आप लोग क्लिक करें और यहाँ पर आने के बाद आप लोगों को रीसेट ब्लूटूथ एंड वाईफाई का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो अब आप लोगों को यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद इस तरीके से आपको रीसेट का ऑप्शन आएगा, तो आपको क्लिक करके इसको रीसेट कर लेनी है दोस्तों। ठीक है? तो ऐसा करने से जो है आपके फ़ोन में ब्लूटूथ जो है वो पूरा रीसेट हो जाएगा और यहाँ पर आपको कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा। इसके बाद आप लोग यहाँ पर अपने फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट कर सकते हैं या तो फिर अपने फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ करके दोबारा से ऑन कर सकते हैं। उसके बाद आप लोग यहाँ पर ब्लूटूथ से कनेक्ट करेंगे, तो आपको जो भी आवाज़ है वो आपको अपने ईयरबड में देखने को मिलेगी। तो इस तरीके से आपको जो है प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।